फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12X एंड्रॉइड मोबाइल फोन में अगर आपके मोबाइल फोन में फोन करते समय अगर आवाज नहीं आती आपके फोन से, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप फोन पे बात करते समय अगर आपके फोन से आवाज नहीं आती है, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। सबसे पहले आपको अपने फोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का ये जो फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको ना नीचे की साइड ये ऐप्स का ये वाला ऑप्शन आपको टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आपको ये एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में आपको नीचे स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में आपको एक क्लियर कैच का ऑप्शन टैप करना है। तो आपका कैच के सामने डेटा तुरंत जीरो हो जाता है। ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ये ऑप्शन शो हो जाता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है। ठीक है ना। अब देखिए, अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता है क्या, मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण आवाज नहीं आती है। ये ध्यान रखिएगा, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो डैमेज हो सकते हैं और स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो ध्यान रखना है, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। ठीक है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन होता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको इरेज डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले आपको दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन का जो डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फोन में, और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने से आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना।